देख पा रहे हो कि नहीं, बट ये स्टीम निकलना शुरू हो गया है। और हमारा जो है काढ़ा बेबी का जो स्पेशल काढ़ा है, इट्स ऑलमोस्ट रेडी। मैंने बस इसमें थोड़ा सा तुलसी का पत्ता स्टीम किया है। एज मेरी बेबी को कफ़ हो रहा है तो मैंने उसके लिए स्पेशल ड्रिंक बनाया है। इसको पीने से बेबी का जो वो है कफ़ वो चला जाता है, पर इसको 1-2 दिन रेगुलर देना पड़ता है, 2-3 दिन। अब हम इसको इसका स्क्वीज करके जूस निकाल लेंगे, ठीक है। ये है, इसको हमने इसका जूस निकाल लेना है ऐसे। इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी भी मिक्स की है। कलर कुछ इस तरह की आनी चाहिए, ऐसी आती है कलर, ठीक है। अब हम इसको बेबी को पिला देंगे। चलो चलते हैं पिलाने। कोई दिक्कत नहीं होती है पिलाते टाइम। शी इज़ ड्रिंकिंग इट नाइसली। वो और भी मांगती है पीने के लिए, सो दिक्कत नहीं होती मुझे पिलाने में। शी इज़ ड्रिंकिंग इट। सुनाई दे रही होगी आपको आवाज़, मेरी बेबी कितने अच्छे से पीती है इसको। उसका ये जूस बहुत फेवरेट है।